ये क्या, ये ट्रैक्टर भैया कहाँ जा रहे हो आप? मेरी दोस्त की ट्रेन खराब हो गया है, मैं ट्रेन को लेने जा रहा अच्छा, हूँ। ट्रैक्टर से दोस्त की ट्रेन को लेने जा रहे हो, खराब हो गई है? हाँ। अच्छा, चलो फिर चलते हैं। चलो भाई, चलो चलो, ट्रैक्टर चल रहा है अब। ये क्या है ना, अभी तो पुल आ गया है। पुल आ गया है, पुल से निकल जाएगी ये। चलो देखो। चलो निकालो अब अपने ट्रैक्टर को, ये तो पुल से निकल गई है। ये क्या, ये तो आगे लगता है एक्सीडेंट हुआ है। ये तो एक कार का और ट्रैक्टर का एक्सीडेंट हुआ है भाई। ये क्या, ये कार कार का ड्राइवर भी पड़ा हुआ है। ये देखो, ये ट्रैक्टर, ये भी पड़ा हुआ है। लग रहा है ट्रैक्टर मगरमच्छ को लेके आ रहा था, मगरमच्छ भी गिर गया है। ट्रैक्टर भैया, पहले इनका एक्सीडेंट हो गया है, इस कार भी टूट गई है यहाँ से। इसको ना गैरेज में ले चलो। ठीक है। हाँ, ले चलो इसको, पहले इसको कार को बांध लेते हैं हम, फिर कार को लेके चलते हैं ट्रैक्टर के साथ। चलो चलो इसको इसके ऊपर रख लो, कार को। चलो लेके चलते हैं, इसको गैरेज में लेके चलेंगे हम। चलो चलो, ये अभी ये पुल भी आ गया है, पुल से पार हो रही है गाड़ी। चलो भाई चलो, इसको गैरेज में लेके चलते हैं कार को। कहाँ है गैरेज? चलो भाई चलो, ये गैरेज आ गया है। ये देखो कितनी सारी गाड़ियां पड़ी है यहाँ पर, ये ट्रैक्टर भी पड़ा है। ये गैरेज का मालिक कहाँ है? ये है गैरेज का मालिक। हाँ, आप इसको कार को ठीक कर दोगे? ये देखो, ये कार ना एक्सीडेंट हो गया था, ये देखो ये टूट गई है। ठीक है, इसको ठीक कर देना। हाँ, इसे ठीक कर देना। चलो भाई ट्रैक्टर वाले बंदे, चलो अब हम दूसरी लेके जाते हैं ट्रैक्टर, उसका भी एक्सीडेंट हो गया है। चलो उसको लेके आएंगे हम। हाँ, चलो भाई चलो, ये पुल आ गया है दोबारा, यहाँ से पुल से निकालो इसको। चलो भाई चलो, निकल गई पुल से। अब ट्रैक्टर को लेके चलेंगे। हाँ, ये भी टूट गया है भाई, एक्सीडेंट बहुत खतरनाक हुआ था। चलो इसको भी रखते हैं ऊपर, इसको भी लेके चलते हैं। चलो भाई चलो, ये बंदा तो रह गया, ये बंदा भी तो है। चलो भाई इसका भी इलाज कराएंगे, इसको भी लेके चलो। चलो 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 भाई चलो। चलो अब इसको भी लेके चलेंगे हम, इसको भी पुल के नीचे से। ये तो गिर गया पुल के नीचे। चलो इसको दोबारा से लेके चलते हैं। चलो भाई चलो, इसको ठीक करो। चलो ये बंदा भी आ गया इसके ऊपर। चलो चलो चलो, गैरेज वाले भैया, ये ट्रैक्टर भी खराब हो गया, इसको भी ठीक कर देना। ठीक है, कर दोगे? हाँ ठीक है, ठीक कर देना। ठीक है, इसको ठीक कर देना। क्या हुआ ट्रैक्टर वाले भैया, अब चल नहीं रहा ट्रैक्टर? लगता है इसमें पेट्रोल खत्म हो गया है। आपके पास पेट्रोल है क्या पेट्रोल? पेट्रोल, चलो इसमें गिर दो पेट्रोल। पेट्रोल लग रहा भैया के ऊपर गिर गया। हाँ
अच्छा चलो भाई, इसमें पेट्रोल गिर दो भाई, पेट्रोल वाले भैया। हाँ डाल दो। ठीक है, चलो गिर गया। भैया चलो भाई चलो, गिर गया, ठीक है। चलो भाई चलो, अब ट्रैक्टर चलो भाई। चलो अब हम चलते हैं। चलो चलो भाई, पेट्रोल पड़ गया। अब किसको लेके आना है? ट्रेन को अब लेके आना है। ट्रेन को? ट्रेन रह गई है, चलो फिर चलो। चलो चलो भाई चलो, ट्रेन कहाँ है आपकी? ये रही ट्रेन। चलो भाई चलो, ट्रेन को अब लेके चलते हैं हम। चलो हम इसको बाहर लेते हैं, हम चलते हैं। चलो ट्रेन को बांध लो, अब इसको भी लेके चलो, इसको भी ठीक कराना है। चलो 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 भाई चलो। चलो भाई चलो, ट्रेन भी आ रही है पीछे पीछे। चलो इसको भी गैरेज में लेके चलेंगे। चलो ये ट्रेन भी आ गई भाई, गैरेज वाले भैया, ये ट्रेन भी आ गई, इसको भी ठीक कर देना। ठीक है, ये वाली ट्रेन है। अरे ठीक है। हाँ, इसको भी ठीक कर देना। नहीं, वो है ठीक। हाँ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक